तो अभी हो रही है बारिश। तो बारिश में यार राइड करने का मज़ा ही लगा। मैं कितने दिन से वेट कर रहा था कि बारिश हो और मैं ज़्यादा नहीं थोड़ा सा राइड कर जाऊँ। शौक है जी हाँ, सिर्फ पढ़ने का ही नहीं, लिखने का भी। आखिरी गीत लिखा था, वो भी अधूरा रह गया। ना कोई तरंग है, ना कोई उमंग है, मेरी जिंदगी भी क्या एक कटी पतंग है। लेकिन जब से जीवन की सच्चाई समझ में आई, कविता की कोमल कल्पना समाप्त हो गई। और अब तो यहाँ के घने जंगल, खतरनाक मौसम, भूखा जानवर ही फैले लगते हैं। शायद